किसानों की मदद कर रहे हैं। भाई किवें लग रहा कि तुहाडा हरियाणा तां पंजाब वाल पंप सुट्टी है? पंजाब हमारा तुहाडा भाई है और पंजाब नूं लेके जावांगे भाई। अरे देखो मास्क भी तर लिया, देखो ट्रिप मेरा किवें हुंदा उकर लगा। ठीक है, स्पेशल लेन आया हरियाणा जो कित्थों आ भाई तुसीं? अंबाले तो हाँ भाई, तो कल दे लगे हुए हैं, सिर च सट हुई वजी हुई है, पट्टी हुई हुई है, तो भाई अजे भी हौसले पूरे बुलंद आ, दबण वाली कोई गल नहीं हैगी। पंजाबी भाई सानू डिस्टर्ब नहीं कर रहे, पंजाबियों तो असीं लैण आए हैं, डिस्टर्ब सानू करदी है साडे वाली सरकार, जिन्हां नूं साडे वाले ने 5 साल पहला बनाता। ते ऐतकी देखो हुण अप्रैल मई च इलैक्शन होण वाले आ, हुण इन्हां दा सुपड़ा साफ करके ही हटांगे आपां हरियाणा च। इन्हां नूं पता ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਲੜਨ ਵਾਲੀ ਆ ਇਸ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਉਹ ਸਿਰਫ ਕਿਸਾਨ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਆ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਚਲੋ ਰਾਜਸਥਾਨ ਅਤੇ ਯੂਪੀ ਵਾਲੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੜਨ ਵਾਲੀ ਕੌਮ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਆ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇ ਰਹੇ। ਜੇ ਆ ਬਾਰਡਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕਾਫਲਾ ਜਾਂਦਾ ਦੇਖਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ SYL ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦਰਮਿਆਨ, ਸਿਰਾ ਹੀ ਲਾਤਾ ਬਾਈ ਨੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਵੀ ਲਿਆ। ਚਲੋ ਆਮ ਆਤੰਕਵਾਦੀ ਹੈ, ਆਮ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਆਮ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਤਾਓ ਜੋ ਬੋਰਡਰ ਹੈ ਪੂਰਾ ਉਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦੇ, ਉਰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਇੰਡੀਆ ਲਿਖਣਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਤਨੀ ਫੋਰਸ ਲੈ ਕੇ ਗੇਟ ਦੀ। ਇੱਕ ਡਿਪਟੀ ਸੀ ਮੈਂ ਦੁਸ਼ਮੰਤ ਚੌਟਾਲਾ ਜੋ 10 ਸੀਟ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਗਠਬੰਧਨ ਕਰਿਆ ਥਾ, ਉਹ ਰਾਤ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਰ ਗਠਬੰਧਨ ਚੱਲੇਗਾ, ਅਬ ਕੀ ਵਾਰ ਗਠਬੰਧਨ ਗਏ, ਅਬ ਕੀ ਵਾਰ ਤਾਂ ਲਖਬੰਧਨ ਚੱਲਣਾ ਹੋਇਆ, ਲਖਬੰਧਨ ਚੱਲਣਾ ਅਬ ਕੀ ਵਾਰ ਲਖਬੰਧਨ। जिथे अक्सर कहा जाता है कि पंजाब साडा वड्डा भाई है ते हरियाणा साडा छोटा भाई है, तो हरियाणे के नौजवान है जिहड़े इस संघर्ष च लगे हुए ने, तो बंब डिस्प्यूट जिहड़े आ कर रहे, मास्क पाए हुए ते ऐनका लगा के भाई जिहड़े आ किसानां दी मदद कर रहे। भाई किवें लग रहा कि तुहाडा हरियाणा तां पंजाब वाल बंब सुट्टी है? पंजाब हमारा वड्डा भाई है और पंजाब नूं लेके जावांगे भाई। ठीक है, अरे देखो मास्क भी तर लिया, देखो ट्रिप मेरा किवें हुंदा उकर लगा। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਲੈਣ ਆਇਆ। ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਡਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਊਗਾ ਉਸ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਊਗੀ? ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਕਾਰਵਾਈ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਕਾਰਵਾਈ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਕੀ ਲੜਾਈ ਥੋੜੀ ਹੈ, ਉਹ ਖੇਤੀ ਹਰਿਆਣਾ ਕਰਾ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਕਰਾ, ਹਰ ਪੂਰਾ ਇੰਡੀਆ ਮੈਂ ਦੋਏ ਸਟੇਟਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਖੇਤੀ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਔਰ ਉਸਕੀ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਰਹਾ ਚਾਵਲ ਕੀ, ਹਾਂ ਝੋਲੇ ਕੀ, ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ SYL ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦਰਮਿਆਨ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੜਾਈ ਹੈ ਭਾਈ, ਇਹ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਮੁੱਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਬਣੀ ਹਰਿਆਣਾ, ਇਹ ਹਰਿਆਣਾ ਮੈਂ ਚੁਣਾਵ ਹੋਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਕਹੂੰਗੇ ਭਾਈ ਮੈਂ SYL ਦਾ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, ਪੰਜਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਲਈ ਆ ਚੀਜ਼, ਇਹ ਬਲਕ ਪਾਣੀ ਕੁਨੀਆ ਫਿਰ ਘੰਟਾ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਇਹ ਵੀ ਦੇਖ ਮਾਮ ਕਢਾ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਪਹਿਲੇ ਰੱਖਿਆ ਪਾਣੀ, ਇਹ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੇ? ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਕਿ ਬਾਈ ਨੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਦਿਖਾਤਾ, ਪਾਣੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਭਾਈ। ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ SYL ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਲੜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਬਾਈ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ ਖੇਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਬਾਈ ਲੈ ਪੀਕ ਹੋਰ ਦਿਖਾ ਦਿਆ ਭਾਈ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ, ਲਓ ਬਾਈ ਇਹਨੇ ਦਾ ਸਿਰਾ ਹੀ ਲਾਤਾ ਬਾਈ ਨੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਵੀ ਲਿਆ। ਹਾਂ ਬਾਈ, ਤਾਂ ਬਾਈ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਤਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ? ਮੈਂ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਬਤਾਉਣ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਕੱਲ ਰਾਤ ਨੇ 3 ਵਜੇ ਲਗੇ ਇੰਨਾ ਆਸੂ ਗੈਸ ਕੇ ਗੋਲੇ ਫੈਕੇ ਆ, ਨੂੰ ਬਤਾਓ ਚਲੋ ਆਮ ਆਤੰਕਵਾਦੀ ਹੈ, ਆਮ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਆਮ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਤਾਓ ਜੋ ਬੋਰਡਰ ਹੈ ਪੂਰਾ ਉਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦੇ, ਉਰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਇੰਡੀਆ ਲਿਖਣਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਤਨੀ ਫੋਰਸ ਲੈ ਕੇ ਗੇਟ ਦੀ। ਨੰਬਰ ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ, 2-3 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਦੀਆਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਇਹਨੂੰ, ਕਹਾਂਗੇ ਭਾਈ ਜੋ ਮਤਲਬ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸੜਕ ਰੋਕ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਕ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਨੰਬਰ ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਇਸਮਾ ਮੈਟਰ ਕੇ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਕੁਛ ਕਰਨ ਖਾਤਰ ਜਾਵਾਂ, ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਖਾਮ ਫੇਰ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਈ, ਤੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਮੇਰੇ ਭਾਈ। ਤੇ 24 ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਬੀਜੇਪੀ ਥਾਪੀਆਂ ਮਾਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਤੇ ਹਰ ਹਾਲ ਚ ਹਲ ਯਾ ਵੀਡੀਓ ਆਪ ਸੇਵ ਕਰ ਲਿਓ, ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਦਿਲ ਜਿੰਦ ਮੈਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪ ਹਰਿਆਣਾ ਕਰੋਗੇ ਤੋ ਜਿੰਦ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਨੈਟ ਰੁਕਾਗਾ, ਆਰਾਮ ਜਿੰਦ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਕੇ ਬਾਰੇ, ਸੁਪੜਾ ਖਾਪ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਆ ਵੀਡੀਓ ਡਾਊਨਲੋਡ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ, ਨਿਆਰੀ ਟੇਕ ਲਈਏ, ਤੋ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਕੇ ਬਾਰੇ। ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇੰਨੀ ਉਪਲਬਧੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਹਰ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਹਰ ਮੋਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਬਤਾਓ, ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਹਾ ਹਰ ਹਰ ਮੋਦੀ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਸਰੂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਥਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਇਆ ਥਾ ਕਿ ਕਹਾ ਥਾ
चाय वाला। उसके बाद के बनायो चपड़ासी बन गया, चपड़ासी राके था जो इबकी बारे में बनाने के बना चौकीदार तो इबकी बार बनाने के जुमले बाजी है मेरे भाई, कुछ को नहीं। मोदी ने अपनी लुगाई का बेरा है कितने बता दो बेरा तो किसान चलो चाह रहा था नु बताओ। उस तरह बड़े बड़े भी आज का टाइम में जिंदे हैं, जो बड़े बूटे हैं 110 साल के हैं, उन्होंने कदे सुनी थी वह मोदी साहब इच्छा है कदे किसी ने देखा हो। चलो पहले तो चाह रहा था, उसका बाद तो चौकीदार करता बन गया, कदे किसी ने चौकीदार लगे देखा था। लोग क्यों पैदा हो जाता, लोग क्यों नहीं ये गल समझ पाते भाई साहब? ये सर पे बड़ा क्या है, जब 2024 का इलेक्शन है उसमें क्या है, यह हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम यह चीज है। देखिए देख सरकार की राजनीति कह देखे ड्रोन का लगे ये देखो किसी आंदोलन में नहीं हुआ आज तक, ये पहली बार हुआ है ड्रोन के साथ कर ले जा रहे हैं पास गैस के गोले जिथे एक पास नशा बद रहा देश विच डकैतियां बद रही है ता उधर क्यों नहीं लिखा जा रहा की करो मुंडे बेरोजगार है खाली बैठे है कुछ न कुछ तो कहीं ना लग गए काम काम ही नहीं है कुछ लोग कहीं चले जा रहे हैं चले जा पंजाब सीधा लखा रुपया लखा च नौकरी एक मिनट और लखा नौकरी दे रखी है। मेरे को एक चीज बताओ आप, साफ सुथरी बात है हरियाणा पिछले 10 साल तक अगर आप गूगल पे नेट पे सर्च मार के भी देखोगे ठीक है 10 साल तक बेरोजगारी में नंबर वन है 10 साल तक हरियाणा। एक डिप्टी सीएम है दुष्यंत चौटाला जो 10 सीट लेकर उसने गठबंधन करा था और राज में इस बार गठबंधन चलेगा, अब की बार गठबंधन गए, अब की बार तो लठबंधन चलेगा, लठबंधन चलेगा अब की बार लठबंधन। तो बताओ और इसने गठबंधन करा था किस शर्त पर करा था भाई? हरियाणा के युवाओं को 75% रोजगार मिलेगा। मेरे को बता दे हरियाणा तो छोड़ो एक गांव में तो एक गांव में तो कोई 75 आदमी बुलवा रखे होने उसकी टांग तलों को लिखड़ दूंगा भाई। सो हरियाणा दे भी दर्द सुना रहे हैं भाई ते किसानों का भी साथ दे रहे हैं ता जिथे सरकार बड़े बड़े दावे कर रही हैं उत्थे ही असल सच्चाई तुहानू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दिखा रहे हैं कि शंभू बार्डर से बंबारी पूरे जिहड़े आ जोरां शोरां की जा रही है, तो उधर जिमें ही एक बंब गिरदा तो नाल दी नाल किसानां दा भी हौसला वाधा दिखाई दिंदा है तो उन्ना ही वह अगे वधदे आ। तो तुसीं तस्वीरां विच देख सकते हो कि माहौल है जिहड़ा शंभू बार्डर से की कुछ सरकारां ने मौके दीआं ने बनाया होया। तो शंभू बार्डर से हरियाणा के नौजवान पहुंचे हुए हैं तो उन्होंने गलबात करते हैं भाई की कारण है कि पंजाबी अज तुहानू इन्ने क वो डिस्टर्ब कर रहे हैं कि उन्होंने अज अथरू गोले गेर के हरियाणा सरकार रोक रही है? पंजाबी भाई सानू डिस्टर्ब नहीं कर रहे, पंजाबियों को असं लैन आए हैं, डिस्टर्ब सानू करती है साडे वाली सरकार जिन्होंने साडे वाले ने 5 साल पहला बनाता। तो ऐतकी देखो हुण अप्रैल मई च इलैक्शन होने वाले आ, हुण इन्हां दा सुपड़ा साफ करके ही हटांगे आपां हरियाणा चो। हरियाणा चो कित्थों आ भाई तुसीं? अंबाले तो हाँ भाई, तो कल दे लगे हुए सिर च सट हुई बजी हुई है पट्टी हुई हुई है, तो भाई अजे भी हौसले पूरे बुलंद आ, दबण वाली कोई गल नहीं हैगी। गल की है कि किसानों इस निगाह नाल की क्यों देखा जा रहा कि जिवें अत्तवादियों के नाल मौके पर जाके जी बैरीकेडिंग कर दी जाती है तो तैयारियां कर लिया जाए फोर्स वालों, तो अजिहा माहौल क्यों सिरजा जा रहा पंजाब वालों? भाई जी गल इदा इन्हों पता भी जी कौम लड़न वाली आ इस देश वो सिर्फ किसान आ, तो हरियाणा तो पंजाब वाले ही किसान आ ज़्यादा, तो थोड़ा बहुत चलो राजस्थान तो यूपी वाले आ जाते हैं पर ज़्यादा लड़न वाली कौम हरियाणा तो पंजाब आता ही दोनों कट्ठे नहीं होने दे रहे। जे आप बार्डर खुल गए तुम अगे काफिला जाता देखियो इन्हों ट्रालियों की गिणती नहीं होनी। तो 24 की इलैक्शन से बड़ियां नज़र टिकिया हुई ने, कुछ दिनों में अनाउंस हो जाना है। इस बार मोदी कह दी जड़े आ स्लोगन भी चलाए जा रहे, अब की बार भी मोदी जड़े आ मोदी के जड़े आ मोदी बारे हर पासे जड़ी चर्चा फैलाई जा रही है। कारण की लग रहा कि जिथे एडे बंबारी कर रहे हैं तो उधर जितण दी भी जड़ी तैयारियां दिखा रहे अपने आप कैमरे में तस्वीर भी देख रहे हो के बंब जड़े डिस्प्यूज किए जा रहे हैं। तो उधर भाई नाल भी गलबात करते हैं, तो भाई की कारण लग रहा कि 24 की इलेक्शन भी कहें असी जित लेनी है आराम नाल? नहीं नहीं इन्हों भुलेखा भाई ये कर देंगे आप, हम थोड़ा ही टाइम रहा बस 2-3 महीने की गल आ, तो सारे लग जू पता इन्हों की असलियत सामने आने लगी है, बस थोड़ा ही टाइम। हाँ जी, तो तुम देख सकते हो कि माहौल की है, तो जिते एक पासे सरकार चोणों दरम्यान वे वे दावे दावे ठोक दिया ने वादे कर दिया ने, तो यह एक वादे या दावे दिया तस्वीर तो शंभू बार्डर से देखने मिल रही।